हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नाजिम सैफ और आज मैं लेके आया हूँ नया वीडियो। आज हम लोग बनाएंगे कुकू पका। ये साउथ अफ्रीका की डिश है, बहुत टेस्टी डिश है, आप ट्राई करिएगा। सबसे पहले लेंगे 2 नारियल और उसको इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे। इसका स्पेशल मशीन आता है इधर साउथ अफ्रीका में। हम लोग ग्राइंडर से भी ग्रेट कर सकते हैं, जो ग्रेटर होता है नॉर्मली घर में। इस तरीके से इसको ग्रेट कर लेंगे फ्रेश नारियल को। और इसको इस तरीके से मिक्सर में डालेंगे और अब इसमें डालेंगे हम लोग 2 से 3 लीटर पानी और इसको पीस देंगे, ग्राइंडर कर देंगे। अच्छे से इसको पीस लेंगे एकदम फाइन। इस तरीके से इसमें पीस लेंगे। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। अब इसको छन्नी से छान लेंगे इस तरीके से और इसका मोटापन जितना भी है वो निकाल देंगे और इसका सिर्फ पानी यूज़ करेंगे हम लोग। बाकी जो ये जो बचा है इससे आप चटनी भी बना सकते हो। किसी दिन मैं चटनी भी बनाना सिखाऊंगा आपको। अब इसमें एक हांडी लेंगे, उसमें हम लोग ऑयल डालेंगे। अगर नारियल का ऑयल है तो और भी अच्छा बनेगा, लेकिन हमारे पास नॉर्मल ऑयल है तो हम नॉर्मल ऑयल से इसको बनाएंगे। ऑयल डालेंगे, फिर इसमें 2-3 लाल मिर्च डालेंगे और इसमें डालेंगे हम लोग राई। राई को थोड़ा गर्म होने देंगे। अब डालेंगे हम लोग इसमें प्याज, कांदा चॉप छोटा छोटा काट के, उसको थोड़ा सा गार्लिक चॉप। गार्लिक अगर चॉप भी नहीं है तो पेस्ट भी चलेगा, लेकिन हमारे पास चॉप है तो हम लोग चॉप डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। बहुत लाइट ही डिश है, ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं होते इसमें, ज़्यादा वो नहीं होते, लाइट ही डिश है। इस तरीके से इसको हम लोग मिला लेंगे। अब डालेंगे हम लोग इसमें हल्दी, हल्का सा हल्दी टच करेंगे जिससे कि इसका कलर आए येलो। अब इसमें टमाटर डाल देंगे और इसको मिला देंगे अच्छे से और थोड़ा इसको पकाएंगे। अब इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे जिससे कि हमारा टमाटर अच्छे से पक जाए। इसमें थोड़ा सा और पानी हम लोग ऐड करेंगे और ये अब इसमें हम लोग ऐड करेंगे मसाला। मसाले में डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच डालेंगे हम लोग रेड चिल्ली कश्मीरी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे इसमें नमक, थोड़ा सा और ऐड करेंगे नमक। जीरा पाउडर आधे चम्मच से कम डालें और धनिया पाउडर आधा चम्मच, थोड़ा और डालें इसमें। देखिए जितना आप बना रहे हो उसी हिसाब से थोड़ा ज़्यादा कम मसाला ऐड कर सकते हो। इसको इस तरीके से हम लोग मिक्स कर लेंगे जिससे कि हमारा मसाला एकदम भुन जाए, मसाले का स्मेल निकल जाए। जो इसका कच्चापन होता है टमाटर का और मसाले का वो ना आए हमारे खाने में। ये अफ्रीका की बहुत फेमस डिश है कुकू पका। कुकू का मतलब होता है चिकन और पका का मतलब होता है बिल्ली, लेकिन फिर भी इसको बोलते हैं कुकू पका, मतलब कि चिकन को पका अफ्रीका में। इस तरीके से हम थोड़ा सा इसको पकाएंगे। अब हम लोग लेंगे चिकन बोनलेस। आप बोन भी इसमें बोन का भी पका सकते हो और बोनलेस भी पका सकते हो। और मैं इसमें आलू ऐड नहीं करूँगा, आप आलू भी ऐड कर सकते हो। चिकन के साथ में आप आलू भी डाल सकते हो। एक आलू का 2 पीस करके या 4 पीस करके आप आलू भी डाल सकते हो। आलू से और भी टेस्टी होता है। मैं आलू नहीं खाता तो इसलिए मैं आलू ऐड नहीं करूँगा। इस तरीके से इसको मिला लेंगे चिकन को अच्छे से मसाले में। पसंद आ रहा है वीडियो यार दोस्तों, लाइक करो यार, तो थोड़ा मुझे भी सपोर्ट मिलेगा। मैं भी आपके लिए ऐसी ऐसी वीडियो बनाता रहूँगा।
बाकी आप लोगों की मर्जी, आपको चैनल सब्सक्राइब करना नहीं करना आपके ऊपर है। फिर इसमें थोड़ा सा और चिकन डालेंगे और हम लोग ऐड करेंगे, इसको मिलाते रहेंगे, पानी डाल के हल्का सा इसको भूनते रहेंगे, जिससे कि ये हमारा जो मसाला है और टमाटर ये ऑयल छोड़े। जैसे थोड़ा हल्का सा ऑयल हमको आएगा नज़र, फिर हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने पीसा है। अभी इसको थोड़ा सा और फ्राई करना हमने 2 से 3 मिनट। ये हमारा रेडी हो चुका है। देखिए किस तरीके से मसाला भी ऑयल आना चालू हो गया। और अब हम लोग इसमें ऐड कर देंगे जो हमने नारियल पीसा है, ग्रेट किया है और उसको छाना था। नारियल का पीसने के बाद उसको छान लेना एक बार फाइन छन्नी से, क्योंकि मोटापन नहीं आना चाहिए। और इसको डाल के इसमें ऐसे करके मिक्स कर देंगे। और इसमें नींबू नहीं डालना, बाद में आप डाल सकते हो, पहले नहीं डालना क्योंकि फट जाता है। और उल्टा सीधा इसको मिलाना नहीं कि कभी इधर को चलाना कभी इधर को नहीं चलाना है। जिधर भी चलाना एक साइड में चलाना, जिससे कि ये फटे ना, क्योंकि बहुत नाजुक होता है, फट जाता है। मैंने इसमें यही ध्यान रखना है कि आपने जो चमचा है या चम्मच है उसको एक ही साइड में चलाना है। ये नहीं कि एक बार इस साइड में चलाओ और एक ही बार इस साइड में, फिर मेरे को कमेंट में आके बोलो कि हमारा वो फट गया था। इस तरीके से नहीं करना है। 1-2 बार हिला के इसको हल्के से छोड़ देना, इसको पकने देना है। इस तरीके से देखिए आप, एक ही साइड को मिला रहा हूँ मैं, एक ही साइड को मिलाना है इसमें। इसमें भी बहुत अच्छे से इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है इस डिश में। अभी हम लोग इसको ढक देंगे जैसे कि ये पकता रहे। अब हमने इसको ढक दिया और अब देखिए हमने खोला इसको 4 से 5 मिनट बाद, तो किस तरीके से रोगन आ गया। अब इसको आप गाढ़ा अपने हिसाब से कर सकते हो। आपको कौन सा ग्रेवी चाहिए, सेमी ग्रेवी चाहिए या थोड़ा ड्राई चाहिए या सालन चाहिए, आप जिस भी हिसाब में आप चाहो। अब इसमें लास्ट में नींबू डाल सकते हो। मैंने नींबू पानी डाला है क्योंकि मैं बोतल में करके रखता हूँ, क्योंकि मैं रेस्टोरेंट में काम करता हूँ तो मेरे को ज़्यादा पड़ता है। आप फ्रेश भी डाल सकते हो। इस तरीके से डिश बनेगा कुकूपा का। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल में सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना जो भी आपको इस वीडियो के बारे में जानना है या मुझे जो। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में इंशाल्लाह।